Dear students, welcome to our class. Welcome to the class of Earth Physics, the most easiest and the finest way to learn concepts of physics. In the last video, we have discussed what is acceleration, what is uniform acceleration, what is non-uniform acceleration, and we have discussed average acceleration and instantaneous acceleration. और उसके बाद हमने discuss किया था uniformly accelerated linear motion. ओके okay? और वहां से हमने तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस किए थे, तीन इक्वेशंस को डिराइव किया था. एक इक्वेशन हमने ये डिराइव की थी, v इज इक्वल टू v नॉट प्लस at. द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन वी हैव डिराइव्ड v इक्वल टू v नॉट प्लस at. सेकंड वाज s इक्वल टू v नॉट t प्लस हाफ ऑफ at स्क्वायर. एंड थर्ड वन वाज v स्क्वायर माइनस v नॉट स्क्वायर is equal to 2as. तो ये तीन equations हमने कल derive किए थे, okay? And these equations we call as equations for uniformly accelerated linear motion. और यहाँ पे क्या होता है? ये जो a acceleration है ना, this acceleration is constant. तो याद रखिए, these are the equations for uniform acceleration. Hence we call them as equations for uniformly accelerated linear motion. Okay? तो ये हमने last video में पढ़ा था. Now there is one more method by which we can derive these three equations, and that method is very important for exams. यही तीन equations, इन्हीं तीन को हमने derive करना है एक और method से. उस method को बोलते हैं हम क्या? Calculus method. देखिए, we will write equations of motion using what? Calculus method. और calculus method आपको समझ आया होगा, यहां पे हम use करने वाले हैं concept of integration and concept of differentiation. You are all aware about what differentiation is, how to get the derivative and how to integrate the functions. Okay? तो वो हमने class में already पढ़ा है. तो वही concept use करके हमने तीन equations को derive करना है. Okay? देखिए, मैं पहला point लिखता हूं यहां पे. फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, अगर आपको याद होगा, हमने बोला था द फर्स्ट इक्वेशन वी कॉल एज वेलोसिटी टाइम रिलेशन. द फर्स्ट इक्वेशन वी कॉल एज वेलोसिटी टाइम रिलेशन. ओके, और ये इक्वेशन क्या है? v इज इक्वल टू v नॉट प्लस at. v इक्वल टू v नॉट प्लस at इज द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, एंड दिस इज कॉल्ड एज वेलोसिटी टाइम रिलेशन. Let we derive this relation using calculus method. Okay? देखिए, हमने कल क्या बोला था? हमने बोला था, suppose we are having an object is moving, a body is moving along a straight line path in the positive x direction. Okay? और हमने बोला था, at some time t equal to 0, the position of the object is x0. Okay? x0. At some time t equal to t, the position of the object was x. Okay? और initial velocity जो थी, हमने यहां पे initial velocity को v not माना था, और final velocity of the body क्या थी? v. Okay? x not is the initial position, x is the final position of the object, v not is the initial velocity, and v is the final velocity of the object. तो यह आपने कल देखा था. देखिए, now let me derive the first equation, v equal to v not plus at from calculus method. Okay? देखिए, we know that जब हम acceleration को define करते हैं, acceleration a, it is what? It is a rate of change of velocity. It is dv divided by dt. जब acceleration की बात करते हैं, a is dv by dt. Okay? देखिए, अगर मैं ऐसे लिखूं, a into dt, it is equal to what? dv. ओके, आपको समझ आया होगा थोड़ा, हमने इंटीग्रेशन में भी ऐसे किया था. ओके, तो यहां इंटीग्रेशन यूज करनी है. देखिए, a into dt is equal to dv. ओके, तो देखिए, अगर मैं यहां पे रखूं, when t equal to 0, यहां पे a कांस्टेंट है ना, a इज यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, तो इट इज कांस्टेंट. तो वेरिएबल क्या क्या है? एक t टाइम, दूसरा वेलोसिटी v. तो when t equal to, तो initial time पे velocity क्या थी? V naught. जो V है, ये किसके बराबर है? V naught के बराबर.
So when t equal to 0, v is equal to v naught. And when t equal to t, when t equal to t, v is the final velocity. V will be equal to v. Okay? So now, a dt equal to dv. यहां पे हम लिमिट सेट करते हैं. देखिए, इनिशियल टाइम पे इनिशियल वेलोसिटी v नॉट है, फाइनल टाइम पे फाइनल वेलोसिटी v है. देयरफॉर लेट वी इंटीग्रेट दिस इक्वेशन विद इन दीज लिमिट्स. ओके, दैट इज इंटीग्रेशन. लेट वी इंटीग्रेट दिस. इट इज इंटीग्रल ऑफ a dt. इट इज इंटीग्रल ऑफ a dt इज इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ dv. इंटीग्रल ऑफ dv. देखिए, a कांस्टेंट है, और अगर आप यहां टाइम के लिए लिमिट सेट करोगे, इनिशियल टाइम क्या है 0, फाइनल टाइम क्या है t. ओके, यहां पे वेरिएबल v है, इनिशियल वेलोसिटी क्या है v नॉट, फाइनल वेलोसिटी क्या है v. सो लेट वी इंटीग्रेट दिस इक्वेशन, ओके, यूजिंग दीज लिमिट्स फ्रॉम 0 टू t एंड फ्रॉम v नॉट टू v. देखिए, a को हमने बोला था a इज कांस्टेंट, यहां पे एक्सेलरेशन क्या है कांस्टेंट, और कांस्टेंट इंटीग्रल से बाहर आएगा. इट इज a बाहर आएगा. इट इज इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू t dt इज इक्वल टू, देखिए यहां पे है इंटीग्रल ऑफ v नॉट टू v dv. ओके, देखिए इंटीग्रेशन का कंसेप्ट हमारे पास होता है, हमने पढ़ा है इंटीग्रेशन. a जो है, a बाहरी है, इंटीग्रेशन ऑफ dt, जैसे आपने पढ़ा है इंटीग्रेशन ऑफ dx, याद होगा आपको ये x के बराबर होता था. इंटीग्रेशन ऑफ dx इज x, ऐसे ही इंटीग्रेशन ऑफ dt तो वो क्या होगा t. तो याद रखिए, यहां पे इंटीग्रेशन ऑफ dt क्या बनेगा t, एंड लिमिट्स को यहां पे यूज करो फ्रॉम 0 टू t इक्वल. देखिए इंटीग्रेशन ऑफ dv, अगर इंटीग्रेशन ऑफ dt t है तो इंटीग्रेशन ऑफ dv क्या बनेगा, इट विल बी v फ्रॉम v नॉट टू v. ओके, नाउ यू नो हाउ टू यूज दिस लिमिट, अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट. ओके, डेफिनेट इंटीग्रल्स में मैंने देखा है आपको, तो a बाहरी आएगा. देखिए, इस t के बदले पहले अपर लिमिट वो है t माइनस फिर लोअर लिमिट, तो ये बनेगा 0 इज इक्वल v के बदले अपर लिमिट तो v आएगा, माइनस लोअर लिमिट तो v नॉट आएगा. ओके, दैट मीन्स a into t इट इज a t माइनस a into 0 इट इज 0 इक्वल टू v माइनस v नॉट. और हम लिख सकते हैं ए टी जो है ये किसके बराबर है, वी माइनस वी नॉट, या हम लिख सकते हैं वी नॉट को अगर यहां लेंगे तो वी का वैल्यू आएगा वी नॉट प्लस ए टी. दैट इज द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, एंड दिस इक्वेशन वी कॉल एज वेलोसिटी टाइम रिलेशन. तो नोट करो ये पॉइंट. तो हमने पहली इक्वेशन को डिराइव किया फ्रॉम कैलकुलस मेथड. ओके, द फर्स्ट इक्वेशन वी हैव डिराइव्ड v इक्वल टू v नॉट प्लस at फ्रॉम कैलकुलस मेथड. ओके, लेट वी डिराइव द सेकंड इक्वेशन. ओके, इस इक्वेशन को क्या बोलते हैं, इस रिलेशन को क्या बोलते हैं, पोजीशन टाइम रिलेशन, पोजीशन टाइम रिलेशन. द सेकंड रिलेशन वी कॉल एज पोजीशन टाइम रिलेशन. और रिलेशन क्या है, याद रखिए, s इक्वल टू वी नॉट टी प्लस हाफ ऑफ ए टी स्क्वायर. ओके, सो लेट वी डिराइव दिस सेकंड इक्वेशन, s इक्वल टू वी नॉट टी प्लस हाफ ऑफ ए टी स्क्वायर फ्रॉम द सेम कैलकुलस मेथड वेयर वी विल मेक यूज ऑफ इंटीग्रेशन एज वेल एज डिफरेंशिएशन. ओके, देखिए s इक्वल टू वी नॉट टी प्लस हाफ ऑफ ए टी स्क्वायर को डिराइव करने के लिए वी विल मेक यूज ऑफ द फर्स्ट इक्वेशन. अभी हमने फर्स्ट इक्वेशन को डिराइव किया था v इक्वल टू वी नॉट प्लस ए टी. ओके, सो वी नो दैट जो v है ये किसके बराबर है, v नॉट प्लस ए टी, द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन. ओके, बट अगर आप v की बात करोगे, वेलोसिटी की बात करोगे, वी से वेलोसिटी जो है इट इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट. जो वेलोसिटी है इट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, इट इज डी एक्स बाई डी टी. तो ये वेलोसिटी का वैल्यू हम यहां पे पुट कर सकते हैं. देयरफॉर वी कैन राइट, देखिए v के बदले क्या लिखेंगे, इट इज डी एक्स बाई डी टी, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, दैट इज इक्वल टू v नॉट प्लस ए टी, दैट इज इक्वल टू, देखिए v के बदले डी एक्स बाई डी टी, इट इज डी एक्स बाई डी टी इक्वल टू v नॉट प्लस ए टी. और हम ऐसे लिख सकते हैं डी एक्स इज इक्वल टू, देखिए डी टी को यहां लेके ये मल्टीपल होगा, हम लिख सकते हैं इट इज v नॉट प्लस ए टी मल्टीप्लाइड बाई डी टी.
ओके नजर रखिए dx जो है इट इज v नॉट प्लस at मल्टीप्लाइड दिस dt इज मल्टीप्लाइड हियर ऑन द राइट हैंड साइड ओके नाउ अगेन ओके आपके दिमाग में आया होगा वी हैव टू अगेन इंटीग्रेट दिस इक्वेशन ओके एंड वी विल मेक लिमिट्स हियर देखिए यहां से देखिए वेरिएबल क्या है x इज द वेरिएबल ओके v नॉट जो है इट इज इनिशियल वेलोसिटी इज ऑलवेज कांस्टेंट याद रखिए एक्सेलरेशन भी कांस्टेंट है और t टाइम वेरिएबल है तो यहां भी दो वेरिएबल्स है एक d एक x वेरिएबल और दूसरा टाइम वेरिएबल t बाकी कांस्टेंट है v नॉट भी कांस्टेंट है और a भी कांस्टेंट है ठीक है तो मैं यहां पे लिखता हूं व्हेन आई विल मेक लिमिट्स व्हेन x इक्वल टू x0 या व्हेन t इक्वल टू 0 देखिए इनिशियल टाइम पे when t equal to 0 okay displacement will be yeah, position will be x naught where t equal to 0 x is x naught and at t equal to t x will be equal to x at t equal to t x will be equal to x okay therefore integrate the above equation within these limits okay let me integrate this equation within these limits therefore we can write integral of dekhi yahan se dx hai इंट्रीगल ऑफ डी एक्स इज इक्वल टू इंट्रीगल ऑफ वी नॉट प्लस ए टी मल्टीप्लाइड बाई डी टी ओके हमने दोनों तरफ से लेफ्ट हैंड साइड एज वेल एज राइट हैंड साइड पे इंटीग्रेशन करनी है तो सो उनको ये जो इंटीग्रेशन करेंगे हम इंटीग्रेशन करेंगे विद इन दीज लिमिट्स ओके देखिए x के लिए कौन से लिमिट्स बनेंगे इनिशियल लिमिट होगा x नॉट इनिशियल लिमिट होगा x नॉट और फाइनल लिमिट क्या होगा x from x naught to x will integrate this I say v naught constant hai okay a constant hai to yahan variable kya hai time okay hum likh sakte hain time ka ko integrate karne ke liye with the limits from 0 to t initial time is 0 and final time is t okay to dekhiye hum likh sakte hain dekhiye integral of dx isse pehle bhi dekha tha dx ka integral kya hota hai x it is x from x नॉट टू x इक्वल देखिए यहां पे दो इंटीग्रल्स है दो एक बनेगा v नॉट dt देखिए v नॉट dt हम लिख सकते हैं ये इंटीग्रल 0 टू t है ओके पहला इंटीग्रल बनेगा v नॉट dt प्लस दूसरा बनेगा a t dt बिकॉज यहां पे दो फंक्शंस है दूसरा बनेगा ए टी डी टी और ये इस वाले पे भी आप लिमिट्स यूज करोगे 0 टू t और इसके लिए भी यूज करोगे फ्रॉम 0 टू t हमने सिंपल यहां पे अलग अलग इंटीग्रेशन करनी है इस v नॉट dt को अलग से इंटीग्रेट करना है ए टी डी टी को अलग से इंटीग्रेट करना है ठीक है विद लिमिट्स फ्रॉम 0 टू t ओके देखिए यहां पे x के बदले फाइनल लिमिट क्या आएगा x के बदले अपर लिमिट दैट इज x माइनस लोअर लिमिट क्या है x नॉट इज इक्वल देखिए v नॉट कांस्टेंट है मैंने पहले ही बोला इनिशियल वेलोसिटी इज कांस्टेंट तो v नॉट कांस्टेंट है तो ये बाहर आएगा ओके और यहां बचेगा इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू t dt ओके प्लस देखिए यहां a एक्सेलरेशन इट इज यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन तो ये भी कांस्टेंट है इट विल आल्सो कम आउट ऑफ द इंटीग्रल ओके और यहां बचेगा फ्रॉम 0 टू t t dt नजर रखिएगा देखो v नॉट बाहर आएगा इट इज इंटीग्रल ऑफ dt a बाहर आएगा इट इज इंटीग्रल ऑफ t dt देखिए x माइनस x नॉट की कल हमने बात की थी ये जो x माइनस x नॉट है ये किसके बराबर होता है s x माइनस x नॉट इज द डिस्प्लेसमेंट s तो v नॉट बाहर आएगा बाहर ही है इंटीग्रेशन ऑफ dt इट इज व्हाट इट इज t इंटीग्रेशन ऑफ dt इज t फ्रॉम 0 टू t ओके प्लस a बाहर है ओके देखिए इंटीग्रेशन ऑफ t dt और t के ऊपर पावर क्या है 1 हमने देखा है ऑलरेडी मैंने आपको बोला है जब इंटीग्रेशन स्टार्ट की थी इंटीग्रेशन ऑफ x रेज्ड पावर n dx जो होता है इट इज x रेज्ड पावर n प्लस 1 डिवाइडेड बाय n प्लस 1 प्लस c वेयर c इज द कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन याद होगा आपको तो x रेज्ड पावर n यहां n पावर है तो इट इज x रेज्ड पावर n प्लस 1 डिवाइडेड बाय n प्लस 1 और यहां पावर क्या है 1 यू कैन राइट द इंटीग्रेशन ऑफ दिस इज t रेज्ड पावर 1 प्लस 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस 1 फ्रॉम 0 टू ओके तो पहले मैं वीडियो चेक करता हूं ठीक है कहीं कैंसिल ना हुआ हो ना चल रहा है सो देखिए तो यू कैन राइट s इज इक्वल टू v नॉट
ओके, टी के बदले अपर लिमिट तो वो आएगा टी माइनस लोअर लिमिट, तो ये क्या है जीरो प्लस, देखिए ए टी स्क्वायर बाई टू, यहां पे क्या आएगा टी स्क्वायर बाई टू, टी स्क्वायर बाई टू फ्रॉम जीरो टू टी। ओके देखिए, सो दिस विल बी एस इज इक्वल टू, ये बनेगा वी नॉट टी, वी नॉट टी माइनस जीरो आएगा प्लस, देखिए ए बाहरी है, अब टू भी बाहर निकालो, टू भी बाहर निकालो, ये जो टू है ये बाहर आएगा, टी स्क्वायर के बदले अपर लिमिट वो है टी स्क्वायर ही माइनस लोअर लिमिट, तो आएगा जीरो स्क्वायर, टी स्क्वायर के बदले अपर लिमिट टी, तो टी स्क्वायर आएगा माइनस लोअर लिमिट जीरो, तो जीरो स्क्वायर, तो इट इज एस इक्वल टू वी नॉट टी, देखिए प्लस ये बनेगा हाफ ऑफ ए टी स्क्वायर, दैट इज द सेकंड इक्वेशन, दिस वी कॉल एज पोजिशन टाइम रिलेशन, एस इक्वल टू वी नॉट टी प्लस हाफ ऑफ ए टी स्क्वायर। ओके सो नोट करो ये पॉइंट्स, सो नाउ वी विल डिस्कस द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन फ्रॉम कैलकुलस मेथड, वी विल डिराइव इट फ्रॉम कैलकुलस मेथड। तो पहली दो इक्वेशंस को हमने डिराइव किया है फ्रॉम द कैलकुलस मेथड, लेट वी डिराइव द थर्ड इक्वेशन। ओके एंड थर्ड इक्वेशन क्या है, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट रिलेशन, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट रिलेशन, सो लेट मी राइट हियर थर्ड इक्वेशन, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट रिलेशन, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट रिलेशन। ओके फर्स्ट वन इज वेलोसिटी टाइम रिलेशन, सेकेंड इज पोजिशन टाइम रिलेशन, एंड थर्ड वन इज वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट रिलेशन, और ये रिलेशन क्या है, वी स्क्वायर माइनस वी नॉट स्क्वायर इज इक्वल टू टू ए एस, यहां v है फाइनल वेलोसिटी, v नॉट है इनिशियल वेलोसिटी, a कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, एंड s इज द डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉडी। ओके तो अगेन वी विल डिस्कस या वी विल डिराइव दिस फ्रॉम द कैलकुलस मेथड। देखिए वी नो दैट जो एक्सेलरेशन का कंसेप्ट हमने देखा है, एक्सेलरेशन a इज, इट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, इट इज dv बाय dt, एक्सेलरेशन इज रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी dv बाय dt। देखिए यहां पे आपको टाइम कहीं पे नजर नहीं आता है, इस इक्वेशन में टाइम नहीं है। ओके तो ये टाइम हमको खत्म करना है, देखिए कैसे खत्म करेंगे, हम इस तरह लिखेंगे dv by dt, dv by dt, हम इसको ये राइट हैंड साइड को मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे dx by dx, याद रखिए dv by dt, ऐसे ही इसको मल्टीपल करेंगे dx by dt, बिकॉज dx by dx कैंसल हो सकता है, ठीक है, तो मकसद क्या है, ये टाइम हमको हटाना है। देखिए हम ऐसे लिख सकते हैं a जो है इट इज dv by dx, याद रखिए a जो है इट इज dv by dx into dx by dt, तो ऐसे भी लिख सकते हैं dv by dx into dx by dt। ओके बट जब आप dx by dt की बात करते हो, इट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, तो ये क्या होता है वेलोसिटी, जब आप dx by dt की बात करोगे ये वेलोसिटी है, तो हम लिख सकते हैं therefore जो a यहां पे है इट कैन बी रिटन dv by dx, dv by dx मल्टीप्लाइड बाई, इसके बदले क्या आएगा v, बिकॉज इट रिप्रेजेंट्स रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉडी। ओके तो अब देखिए यहां पे टाइम फैक्टर नहीं है, हम लिख सकते हैं ये जो a यहां पे है इट इज v dv by dx, a जो है इट इज v dv by dx। ओके देखिए अब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे एंड वी विल मेक यूज ऑफ लिमिट्स, देखिए यहां पे यहां सॉरी ऐसे लिखेंगे dx को यहां लेके ये बनेगा adx, dx को यहां मल्टीपल करो तो ये बनेगा adx इज इक्वल टू v dv, तो अब आप लिमिट्स बनाओ, देखो a कांस्टेंट है यहां पे वेरिएबल x है और वेरिएबल क्या है v। ओके देखिए जब इनिशियल टाइम पे x क्या था x नॉट, जब x x नॉट था तो जो v वेलोसिटी होगी दिस विल बी इनिशियल वेलोसिटी v नॉट, एंड फाइनल टाइम पे व्हेन x इक्वल टू x v विल बी इक्वल टू v। ओके देयरफॉर इंटीग्रेट दिस इक्वेशन विद इन दीज लिमिट्स। ओके सो देयरफॉर देखिए जब इंटीग्रेट करोगे तो ये बनेगा इंटीग्रेशन ऑफ adx, इंटीग्रेशन ऑफ adx इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ v dv,
इंटीग्रेशन ऑफ वी डीवी। देखो यहां ए कॉन्स्टेंट है, एक्स वेरिएबल है, और इसके लिए लिमिट्स क्या है, लोअर लिमिट एक्स नॉट है, अपर लिमिट क्या बनेगा एक्स, वी के लिए लिमिट क्या है वी नॉट एंड वी। ओके देखिए ए बाहर आएगा इंटीग्रल से, तो ए बाहर आएगा बिकॉज ए इज कॉन्स्टेंट। यहां पे इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स इज एक्स, यू नो दिस फ्रॉम एक्स नॉट टू एक्स इक्वल। देखिए इंटीग्रेशन ऑफ वी, वी का पावर क्या है वन, जिस तरह इंटीग्रेशन ऑफ टी, टी स्क्वायर बाय टू है, ऐसे ही इंटीग्रेशन ऑफ वी जो है इट विल बी वी स्क्वायर बाय टू। तो इंटीग्रेशन ऑफ वी इज वी स्क्वायर बाय टू फ्रॉम वी नॉट टू वी। ओके तो ए बाहर आएगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स इज एक्स फ्रॉम एक्स नॉट टू एक्स। ओके वी का इंटीग्रेशन होगा वी स्क्वायर बाय टू फ्रॉम वी नॉट टू वी। देखिए ए बाहर ही है, एक्स के बदले अपर लिमिट यूज करो तो एक्स माइनस लोअर लिमिट यूज करो तो एक्स नॉट आएगा इक्वल टू वन बाई टू बाहर ही है। ओके वी के बदले अपर लिमिट वी तो वी स्क्वायर माइनस लोअर लिमिट वी नॉट तो वी नॉट स्क्वायर बनेगा। ओके तो इट इज यहां ऐसे लिखेंगे, देखिए टू अगर मैं यहां मल्टीपल करूं, यहां डिवाइड है तो यहां मल्टीपल होगा, यू कैन राइट इट ट्वाइस ए, एक्स माइनस एक्स नॉट इज इक्वल टू वी स्क्वायर माइनस वी नॉट स्क्वायर। टू यहां मल्टीपल करके इट इज ट्वाइस ए, एक्स माइनस एक्स नॉट इक्वल टू वी स्क्वायर माइनस वी नॉट स्क्वायर। यू नो व्हाट इज एक्स माइनस एक्स नॉट, इट इज डिस्प्लेसमेंट एस, हम लिख सकते हैं देयरफॉर टू ए इसके बदले लिखेंगे एस इज इक्वल टू वी नॉट सॉरी वी स्क्वायर माइनस वी नॉट स्क्वायर, या ऐसे लिखेंगे वी स्क्वायर माइनस वी नॉट स्क्वायर इज टू ए एस। दैट इज द थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, and this equation we call as velocity displacement relation. Okay, and this is v square minus v naught square equal to 2isa s. Okay, hope you have enjoyed this video. Okay, do like, share and subscribe, and comment must.